बनाए। तो देखो ये क्या बन रहा है, ये कणा क्या बना है बेटा, डी। ये बन गए दो गोले छोटे छोटे डी के अंदर, ठीक है। अब ये बन गया इसके अंदर छोटे से और गोले, ठीक है। ये बन गई फिर एक छोटा सा करके, तो ये हो गया ऐसे, और ये बन गई इसकी जी, ठीक है। ये बन गए बड़े से कान, ये गले में डाल दिया इसके पट्टा, ऐसे कर दिया, ठीक है। ऐसे करना है और ऐसे करना है, ठीक है। फिर ऐसे पीछे वाले पैर बना देंगे इसके, ठीक है। बन जाएगा ना। तो इधर वाला पैर बना देंगे इसका ऐसे, फिर इसकी बना देंगे हमें पूंछ, ठीक है बेटा। ये क्या लग रहा है आपको, क्या बना बेटा, हाँ। तो अंग्रेजी में डॉग को क्या कहते हैं, डॉग मीन्स कुत्ता, ठीक बना कुत्ता, ठीक।